कुछ लोग सोते नहीं, पूरे कमरे को जगा देते हैं। लेकिन खर्राटे आखिर आते क्यों हैं? क्या इसका मतलब है कि नींद बहुत गहरी है? नहीं, असली रीजन कुछ और है। जब हम सोते हैं तो गले और माउथ के आसपास की मसल्स रिलैक्स हो जाती हैं। कई बार ये टिश्यूज एयर फ्लो का रास्ता थोड़ा नैरो कर देते हैं। फिर जब हवा उस छोटे रास्ते से गुजरती है तो ये टिश्यूज वाइब्रेट करने लगते हैं और वही वाइब्रेशन खर्राटों की आवाज बन जाती है। यानी आवाज नाक नहीं, एयर फ्लो और थ्रोट टिश्यूज मिलकर बनाते हैं। अब सच बताओ, तुम खर्राटे लेते हो या तुम्हारे घर में कोई और? ऐसे ही और दिलचस्प सवालों के जवाब जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आपसे कोई भी अपडेट मिस न हो।